अस्सलाम वालेकुम। अगर आपकी गाड़ी गैस के ऊपर मिसिंग कर रही है, झटके लगा रही है, जबकि आपकी वायरिंग, स्पार्क प्लग और किट आपका सब कुछ ओके है, तो आप अपनी गाड़ी का ये मैप सेंसर है इसका ग्रिप उतार दें। क्योंकि मैप सेंसर का काम जो होता है एयर की रेशो चेक करना होता है। तो गैस तो खुद एक हवा है, इसलिए उसको जो है ना रेशो जज नहीं कर सकता, और वो सिग्नल कंप्यूटर को देता है और कंप्यूटर उस हिसाब से फिर स्पार्क करवाता है, तो फिर मिस फायर होता है। तो जब अपनी गाड़ी में पेट्रोल गए तो इस मैप सेंसर को वापस लगा दें। नहीं तो अगर गैस है तो गैस पे ही चला रहे हैं तो इस मैप सेंसर को उतार दें, तो आपका ये मसला हल हो जाएगा। अपने चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।